रवि एक साधारण सा लड़का था, लेकिन उसके अंदर रंगों के लिए एक असाधारण जुनून था। वो उसके सामने नाचते थे, जीवंत और मनोरम। हर रंग एक खामोश भाषा बोलता था जिसे सिर्फ वही समझ सकता था। बाहर के हरे रंग से लेकर सूर्यास्त के लाल रंग तक, हर रंग में एक अलग ही आकर्षण था, जो उसके अंदर भावनाओं की एक ऐसी गहराई को जगाता था जो रोमांचक और बेचैन करने वाला दोनों था। उसकी दुनिया कुदरत के असीम रंगों से रंगी एक कैनवास थी। अपने में समेट लेता था। खिले हुए लाल गुलाब को देखकर उसकी मखमली पंखुड़ियां सूरज की सुनहरी किरणों के नीचे खिली हुई हैं, उसे भावनाओं की एक असहनीय तीव्रता से भर देती थी। रवि के लिए लाल रंग सिर्फ एक रंग से ज्यादा था। यह एक जुनून था, एक मोहक धुन जिसे वो रोक नहीं पा रहा था। जैसे जैसे लाल रंग के प्रति रवि का आकर्षण गहरा होता गया, वैसे वैसे उसकी असलियत पर उसकी पकड़ मजबूत होती गई। वो अपनी जिंदगी के हर पहलू में इस रंग को तलाशने लगा, खुद को ऐसी चीजों से घेर लिया जो उसके इस जुनून को दर्शाती थीं। उसका एक समय का साधारण सा कमरा एक लाल रंग के अभयारण्य में बदल गया। दीवारों पर लाल रंग के पर्दे लगे थे और फर्नीचर पर गहरे लाल रंग के कपड़े बिछे थे। उसकी अलमारी, जो कभी मटमैले रंगों का संग्रह हुआ करती थी, अब उसके अनोखे जुनून का प्रमाण बन गई थी। भूरे, नीले, हरे रंग गायब हो चुके थे। उनकी जगह लाल रंग के कई शेड्स वाली कमीजें, पैंट और यहां तक कि जूते भी थे। वो इस रंग का जीता जागता रूप बन गया। रोजमर्रा की जिंदगी की साधारण सी टेपेस्ट्री के बीच लाल रंग की एक किरण। उसके दोस्त और परिवार, जो पहले तो उसकी इस सनक पर हैरान थे, अब चिंतित होने लगे थे। उन्होंने उससे अपने शौक बदलने, अपने बनाए हुए इस लाल पिंजरे से बाहर निकलकर दुनिया को देखने का आग्रह किया। लेकिन उनकी बातें उसके कानों तक नहीं पहुंच रही थीं। अपनी लाल रंग की दुनिया में खोया रवि उनकी पहुंच से बाहर था। वो अपनी ही बनाई जेल का कैदी बन गया था। उसकी जिंदगी जुनून और बरहते अंधेरे के रंगों से रंगी एक कैनवास बन गई थी। लाल रंग के प्रति रवि का जुनून उसे अपनी गिरफ्त में लेने लगा था। उसके वजूद के हर कण में समा रहा था। उसे हर जगह लाल रंग दिखाई देता था, डूबते सूरज के चमकीले रंगों में, अनार के रक्त लाल रस में, यहां तक कि एक प्रेमी के गालों पर उड़ते शर्माने के रंग में भी। उसके सपने लाल रंग में डूबे हुए थे, घुमावदार पैटर्न और ज्वलंत कल्पना से भरे हुए थे, जो उसे जगाने पर रोमांचित और बहुत परेशान दोनों तरह से महसूस कराते थे। उसका काम खराब होने लगा, उसके रिश्ते खत्म होने लगे, उसके जुनून के आगोश के बाहर की जिंदगी एक धुंधली याद में बदल गई। वो दुनिया से कट गया, दूसरों की संगति से कतराने लगा, सिर्फ अपने प्रिय लाल रंग की मौजूदगी में सुकून तलाशता था। वो घंटों एक ही लाल वस्तु को घूरता रहता था, एक स्कार्फ, एक किताब का कवर, उसके ईजल पर पेंट का एक छींटा, अपनी ही बनाई दुनिया में खोया हुआ। समय मानो थम गया, क्योंकि वो रंग में डूबता चला गया, उसकी चमक से मंत्रमुग्ध हो गया, उसकी शक्ति के नशे में धुत हो गया। स्वस्थ जुनून और खतरनाक जुनून के बीच की रेखा धुंधली हो गई, और अपने लाल रंग की दुनिया में खोया हुआ रवि उस बढ़ते अंधेरे से बेखबर रहा जिसने उसे पूरी तरह से निगलने की धमकी दी थी। जैसे जैसे लाल रंग के प्रति रवि का जुनून बढ़ता गया,
उसके अंदर एक अजीब सा बदलाव आया। एक समय पर जो जीवंत रंग, खुशी और प्रेरणा का स्रोत था, अब वो भयावह लगने लगा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसके प्रिय रंग पर कोई साया पड़ गया हो। उसकी खूबसूरती को कुछ बेचैन करने वाला, लगभग खतरनाक बना दिया हो। वो ज्यादा बेचैन रहने लगा, छोटी छोटी बातों पर अचानक गुस्सा करने लगा। उसकी नींद बुरे सपने, डरावने और परेशान करने वाले सपने आने लगे। दुनिया में इसकी व्यापक उपस्थिति से बचने में असमर्थ था। उसके परिवार और दोस्तों ने, जिनकी चिंता अब डर से भर गई थी, उससे मदद लेने की विनती की। उन्होंने माना कि उसका जुनून किसी खतरनाक चीज में बदल गया था, कुछ ऐसा जो उसकी समझ को पूरी तरह से चकनाचूर कर देने की धमकी दे रहा था। लेकिन रवि अपने ही दिमाग की भूल भुलैया में खोया हुआ उनकी एक न सुनी। वो एक ऐसे भंवर में फंस गया था जहां हर गुजरते दिन के साथ वास्तविकता पर उसकी पकड़ ढीली होती जा रही थी। एक उमस भरी गर्मी की दोपहर, एक भयानक खोज ने उस शांत पड़ोस में सनसनी फैला दी जहां रवि रहता था। शहर के किनारे एक सूखे कुएं में खेल रहे बच्चों के एक समूह को अकल्पनीय खौफ का मंजर देखने को मिला। वहां उगी हुई घास और कचरे के बीच एक भयानक तस्वीर थी। एक आवारा कुत्ते का शरीर, जिसका कभी सुनहरा फर खून से सना हुआ था, जमीन पर पड़ा हुआ था। उसकी बेजान आंखें बेरहमी से अनफॉरगिविंग आकाश को घूर रही थीं। उन पर किसी का ध्यान नहीं गया। शक एक जहरीले सांप की तरह उसके चारों ओर लिपटने लगा, हर गुजरते पल के साथ और कसता गया।